बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रीशियन। ये जो गाड़ी है निसान पेट्रोल है, 2014 मॉडल है, पुश बटन वाली है। और ये पुश बटन वाली जो गाड़ी होती है वो ब्रेक के साथ स्टार्ट होती है। ब्रेक का पैडल प्रेस करोगे तो स्टार्ट होगी। तो इस गाड़ी में ये फॉल्ट है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। इसका ब्रेक वाला पैडल भी दबाओ लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो ये आप देख सकते हैं सिर्फ स्विच ऑन हो रहा है और ये गियर लीवर भी जो है इसका काम नहीं कर रहा। तो गाड़ी में जो मसला था इसका ब्रेक स्विच का था, वो मसला मैंने किस तरह इसका फॉल्ट ट्रेस किया है वो मैं आपको इस वीडियो में दिखा देता हूँ। यहाँ से डायग्नोस में जाएंगे, यहाँ से निशान में जाएंगे, हम यहाँ से हम स्पेशल फंक्शन में जाएंगे, यहाँ से हम ऑटो स्कैन में जाएंगे या कंट्रोल यूनिट में भी जा सकते हैं। कंट्रोल यूनिट में जाऊँगा मैं। यहाँ से हम ब्रेक में जाएंगे, यहाँ से हम ABS में जाएंगे। इसका ब्रेक का स्विच जो है वो काम नहीं कर रहा। उसके 3 कनेक्शन होते हैं, एक वो ABS को सिग्नल देता है, एक वो बैक लाइटों को देता है जो ब्रेक की लाइट होती हैं, और एक ये जो PRND वाला लीवर है इसको ऑपरेट करवाता है, और तीसरा जो है वो गाड़ी को स्टार्ट करवाता है। लाइव डाटा में जाएंगे, यहाँ से हम ऑल सिग्नल में जाएंगे। यहाँ से हम चेक कर लेते हैं हमारा ब्रेक स्विच जो है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो ABS के लाइव डाटा में चेक करने का आसान सा तरीका है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरह आपने चेक करना है। ये स्टॉप लैंप SW स्विच, स्टॉप लैंप स्विच होता है। ये ब्रेक दबा के इसको ऑन होना चाहिए, लेकिन ये ऑफ़ की ऑप्शन ही स्टिल खड़ी है, मतलब कि हमारा स्विच जो है वो सिग्नल नहीं दे रहा, ना ही कंप्यूटर को ना ही ABS को। तो अब हम इसको एक्टिवेशन टेस्ट में डायरेक्ट चेक करते हैं। अगर वायरिंग में मसला हुआ तो यहाँ से गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होगी और कोई चीज़ काम नहीं करेगी। अगर स्विच में मसला होगा तो लाजम काम करेगी। बैक आऊँगा, यहाँ से ABS में जाना है, आगे से एक्टिवेशन टेस्ट की ऑप्शन आएगी, इसको ओके करना है। यहाँ से हमने स्टॉप लैंप में जाना है, ठीक है। यहाँ से हम पार्क ब्रेक स्विच में जाएंगे, इसको ओके करेंगे। नीचे ओके की ऑप्शन है, इसको ओके कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं नीचे ऑफ बता रहा है। यहाँ से इसको ऑन करते हैं और गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, और गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है स्टार्ट। तो ये पता चल गया 100% हमारा ब्रेक का जो स्विच है 4 वायर वाला, तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अगर आपका स्विच नहीं सही तो यहाँ से आप इसको डायरेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं। अगर वायरिंग में मसला है तो यहाँ से भी स्टार्ट नहीं होगी गाड़ी। ये लीवर अब नहीं काम कर रहा, इसको फिर एक दफ़ा हम ऑन करवाते हैं। ये ऑन की ऑप्शन आ गई, इसको ऑन करते हैं और रिले हो गई ऑन। अब ये हमारा लीवर भी जो है काम कर रहा है। तो ये चेक करवाने का मकसद सिर्फ यही है कि आपके पास अगर इस तरह का मसला है तो आप इस फॉल्ट को इजी तरीके से चेक कर सकते हैं, अगर आपके पास स्कैनर की सहूलत है। गाड़ी को बंद कर देते हैं और अब इसका पुराना वाला स्विच मैं खोलता हूँ। ये आप देख सकते हैं ये पुराना वाला। और अगर किसी भाई को इस स्विच की वायरिंग के मतलब जानना है तो इसका मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दिया हुआ है। इसकी वायरिंग का पूरा डायग्राम है, तो वीडियो को आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके। और अगर इस वीडियो में मैं आपको पूरी इसकी वायरिंग का बताऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो पहले इस स्विच को हम नए वाले को डाल के चेक करते हैं गाड़ी हमारी ठीक हुई है कि नहीं हुई। उसके बाद मैं फिर आपको लाइव डाटा में भी चेक करवा देता हूँ कि स्विच हमारा काम कर रहा है नया डालने के बाद भी कि नहीं कर रहा। लो स्विच इसका डाल दिया नया और गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है। तो ये आप देख सकते हैं आपके सामने है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ब्रेक का पैडल जो है प्रेस किया और बटन को पुश किया। ये लीवर भी आप देख सकते हैं, लीवर भी इसका काम कर रहा है। मतलब कि आपको वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही था कि जो भाई इस काम में नए हैं, जो काम सीख रहे हैं, उनको थोड़ा सा समझाया जाए आप किस तरीके से इस फॉल्ट को ट्रेस कर सकते हैं। अब लाइव डाटा में जाते हैं।
यहाँ से आल सिग्नल में जाएंगे। لا خلص شيء انت خلاص تكون لو مستعمل بتساوي شيء خلاص تكون مقتنع فيه 100%. यहाँ से हम जाएंगे फिर सेम पहले की तरह स्टॉप लैंप में जाएंगे। ये आ गया स्टॉप लैंप, ऑन हो गया। अब ये आप देख सकते हैं ब्रेक का पैडल पुश किया हुआ है, छोड़ूंगा साथ ही ऑफ हो जाएगा। ये छोड़ दिया ऑफ हो गया, ये प्रेस किया ऑन हो गया, ऑफ हो गया। मतलब कि ये आप देख सकते हैं ये प्रेस किया ये ऑफ हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी इसकी बिल्कुल ओके हो गई है दोस्तों, गाड़ी बिल्कुल ठीक हो गई है। तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ एक ही था कि आप दोस्तों की रहनुमाई की जाए। तो वीडियो अगर पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। तो जिस भाई को अगर नहीं समझ आई वो मुझे व्हाट्सएप पे भी पूछ सकता है, मैंने नंबर अपना डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हुआ है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वाचिंग।